भाइयों इस वीडियो में दिख रहा है स्कूली को खांसी आती है तो सामान उठवाने वाला भी इनसे दुखी हो गया। इनको इतनी खांसी आ रही थी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दो, लाइक करना ना भूलें। अरे साहब, ऐसा थोड़ी हो सकता है कि आपके पास पैसे ना हो। कुछ दे देना थोड़ा बहुत। अच्छा ठीक है, ले चलो। और अभी तो रुको। अबे वहाँ कहाँ पहुँच गया, इधर आओ। साले तू यार तुम्हारी खांसी देख के तो हम डर जाते हैं कि कहीं हमारा सामान लेके ना भाग जाओ तुम। अरे नहीं साहब, चोर नहीं हैं हम, मेहनत की रोटी खाते हैं। अच्छा क्लाइमैक्स अभी बाकी सारी बात